डिलीशियस फूड रेसिपीज़ के चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। वेलकम टू डिलीशियस फूड रेसिपीज़। आज आपके साथ शेयर करेंगे फ़िश टिक्का की रेसिपी और ये माइक्रोवेव में बनेगी, बहुत मज़ेदार होती है। तो उसके लिए एक बड़े बाउल में डालेंगे 1 खाने का चम्मच दही और 1 खाने का चम्मच ऑयल, आधा चाय का चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चाय का चम्मच धनिया पाउडर और 1/4 चाय का चम्मच हल्दी, आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च, 1/4 चम्मच गरम मसाला, आधा चाय का चम्मच नमक, 1/4 चाय का चम्मच लहसुन का पाउडर और 1/4 चम्मच अदरक पाउडर। अगर आपके पास पाउडर नहीं है आप फ्रेश भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 खाने का चम्मच लेमन का जूस। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करें। हमने ज़्यादा लिक्विड नहीं डाला क्योंकि हम ड्राई फिश तैयार कर रहे हैं। ये आधा किलो साल्मन फिश है और उसको लहसुन का पेस्ट और लेमन का जूस लगाकर अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। फिश पे अच्छी तरह से मसाला लगाकर 2 से 3 घंटों के लिए फ्रिज में रख दें। 3 घंटों के बाद एक बड़ी प्लेट में रखकर उसको 5 से 6 मिनट के लिए माइक्रोवेव में पकाएं। हमारे पास 800 वॉट का माइक्रोवेव है। अगर आपके पास ज़्यादा वॉट का माइक्रोवेव है तो आप 1-2 मिनट थोड़ा पर रखें। अगर वॉट कम है माइक्रोवेव का तो फिर 1-2 मिनट ज़्यादा रख लें। फिश हमारी तैयार है, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी उसमें पानी नहीं है और फिश की साइड भी हमने चेंज नहीं की है क्योंकि माइक्रोवेव भी ओवन का ही काम देता है। सारी साइडों से बराबर पक जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।